नमस्कार। कोरोना की वजह से लगे लॉकडाउन ने इंसानों को तो अपना शिकार बनाया ही था, उसने अब जानवरों को भी नहीं छोड़ा। इंसानों के खाने के तो लाले पड़े ही थे, लेकिन अब कानपुर चिड़ियाघर के जानवरों पर भी भूख का साया मंडरा रहा है। बीते 2 महीने से चिड़ियाघर बंद होने के कारण कानपुर चिड़ियाघर प्रशासन 56 लाख रुपए के कर्ज तले दब गया। हालांकि सरकार को सहारा मान के चिड़ियाघर प्रशासन उनसे बजट भेजे जाने को लिख चुका है, लेकिन अभी तक किसी भी तरह की कोई भी मदद का संकेत उन्हें नहीं मिला, जिसकी वजह से जानवरों के भोजन पानी को देखते हुए उनके ऊपर कर्ज बढ़ता ही जा रहा है। आपको बता दें कि डायरेक्टर सुनील चौधरी का कहना है कि अभी आसपास चिड़ियाघर खुलने की कोई उम्मीद नहीं है और ऐसे समय में कर्जा बढ़ता जा रहा है। उन्होंने ये भी बताया कि सरकार को हमने इस चीज़ की सूचना दे दी है और जल्द ही चिड़ियाघर के लिए बजट का अलॉटमेंट हो सकता है। उनका यह भी कहना है कि लॉकडाउन की वजह से जानवरों की देखभाल में कोई भी कमी नहीं हो रही है। सड़क पे वेंडर से खाना लेके लगातार उन्हें खिलाया जा रहा है। सुनील चौधरी की इस बात में कितनी सच्चाई है, इसका जवाब सिर्फ सुनील चौधरी ही दे सकते हैं। चिड़ियाघर में जानवरों की हालत देखकर फिर से मन में यही बात उठती है कि इंसान तो इंसान, जानवरों को भी नहीं संभाला जा रहा है। देखते रहिए जिंदा डेमोक्रेसी। मेरा नाम है रिदम और कैमरे के पीछे है मानस। धन्यवाद।